अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। जब भी दिसंबर आता है यही अंजाम होता है, कभी खांसी, कभी नज़ला और कभी ज़ुकाम होता है। तो ये तो थी शेर व शायरी की बातें, लेकिन यकीनन सर्दियों के आगाज़ में ज़्यादातर लोग नज़ला, ज़ुकाम या खांसी की तकलीफ़ में मुब्तला हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? इसकी एक मेजर वजह सर्द मौसम की इब्तिदा भी होती है, यानी ना सर्दी और ना गर्मी का मौसम, जिसमें ना तो ज़्यादा सर्दी लगती है और ना ही गर्मी। जब किसी जगह ऐसा मौसम होता है तो वायरल इन्फेक्शंस जन्म लेने लगते हैं, और दिसंबर के मौसम में भी हमें ऐसा ही सब कुछ फेस करना पड़ता है, जैसे कि चेस्ट इन्फेक्शन, नज़ला, ज़ुकाम और खांसी जैसी तकलीफ़ों से बच्चे और बड़े कोई भी महफूज नहीं रह पाता। और आजकल तो इनमें से कोई भी शिकायत हो डर लगने लगता है। इस वीडियो में मैं आपको एक सर्दियों के लिए मुफीद कहवा बनाना सिखाऊंगी, जो ना सिर्फ खांसी, नज़ला, ज़ुकाम फ़ौरन ख़त्म कर देगा, बल्कि चेस्ट से रिलेटेड आपके तमाम तर इन्फेक्शंस को बिल्कुल ख़त्म करने में बहुत मददगार साबित होगा। और मज़े की बात यह है कि इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं हैं। तो आइए चल के बनाते हैं। इसके साथ ही मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि आप जान सकें हर मसले का हल। इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको चाहिए 2 कप पानी, काली मिर्च साबित 1/4 चाय का चम्मच, 1 अदद पिपली, दालचीनी यानी सिनेमन 1 दरमियाना टुकड़ा, मुलहटी 1 अदद और हल्दी आधा चाय का चम्मच। ये तमाम तर चीज़ें पानी में डालकर उबाल लें। 1 से 2 उबाल के बाद चूल्हा बंद कर लें। 1 टीस्पून बच्चों को दिन में 2 दफ़ा और हाफ कप बड़ों को दिन में 2 से 3 दफ़ा ज़रूर पिलाएं। अगर चाहें तो शहद हस्बे ज़रूरत शामिल कर सकते हैं। ऐसे मरीज़ों को ज़रूर पिलाएं जिनको नज़ला, ज़ुकाम और खांसी मौसम के शुरू में ही हो जाती है। इंशाल्लाह ज़रूर फ़ायदा होगा और चेस्ट से रिलेटेड तमाम तर इन्फेक्शंस भी ख़त्म हो जाएंगे। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।